Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel once again. Today in this video I will share my authentic chicken chow mein recipe in my style. So let's get into it. तो सबसे पहले मेरा जो रूटीन ऐसा कुछ हुआ कि मैं अपनी नानों के घर में आई तो उनके साथ थोड़ी उनकी ग्रोसरी में हेल्प करने के लिए उनके साथ में दिया सुपरमार्केट चले गई और दिल को भी साथ ले गई क्योंकि उसके लिए वो एक जगह जो है ना एक फ़न एरिया काइंड ऑफ होती है, तो वो ट्रॉली में चीज़ें डालती है और मैं पीछे पीछे उसकी एक्स्ट्रा चीज़ें जो है ना लेफ़्ट ओवर चीज़ों को निकाल रही होती हैं। दैन फिर हम लोगों ने ये बिल बनाने के बाद फिर हम लोग जब वहाँ पे निकले तो दिल ने इतना मज़े का फ़न किया, दिल वहाँ पे मिसप्लेस हो गए। फिर उसको दिल को हमने ढूँढा तो वो इतने मज़े से जो ना लाइक रेफ्रिजरेटर से जो ना माइलो निकाल के वो माइलो के साथ जो ना चिपकी हुई थी। फिर बच्चों का काम भी होता है। फिर हम लोग एक्चुअली ग्रोसरी करने की मेन वजह ये थी कि मुझे नेक्स्ट नानू की बनाना था चाउमीन, तो उसकी कुछ इंग्रेडिएंट्स लेने के लिए हम लोग वहाँ पे गए थे। तो जब वहाँ पे गए तो मैंने सोचा कि मैं अपनी छोटी-मोटी 1-2 चीज़ें ले लूँ, तो मैंने अपनी फार्मेसी की एक लाइक मेडिकेटेड फार्मेसी क्रीम लेनी थी, मैंने वो भी ले ली। फिर जब घर आए तो दिल को लाइक मैंने थोड़े से उसके लिए स्नैक्स बनाए और फिर उसके बाद उसको स्नैक्स मैंने सर्व करने के बाद नानू के साथ डाइनिंग टेबल लाइक डिनर लगाया डाइनिंग टेबल पे। फिर उसके बाद साथ ही साथ उनके जितने भी ग्रोसरी का सामान था उसको मैंने जो है ना उस जगह पे रख दिया। देन वेरी नेक्स्ट डे मैंने वेजिटेबल्स कुछ काटी, तो आप लोग अपनी अकॉर्डिंग कोई सी भी वेजिटेबल्स ले लें, लाइक कैरेट, कैबेज और कैप्सिकम, ठीक है। और मैं अच्छा ये ग्रीन अनियंस में थोड़ा कम ही डाल रही होती हूँ, जिसे आप हरी प्याज भी कहते हैं। तो मैंने जूलियन कटिंग की है कैरेट की, और जूलियन कटिंग मैंने कैप्सिकम की भी की है, एंड सेम एज इट इज़ मैंने कैबेज की भी की है। ठीक है। फिर उसके बाद लहसुन अदरक को धुंधला पीस लिया, ठीक है। ऑयल लिया और वॉक में मैंने ऐड किया ऑयल को। फिर चिकन क्यूब जो मैंने काट के रखी हुई थी, तो उसको मैंने आप लोग के सामने गरम गरम ऑयल में मैंने चिकन को डाल कर इसको हम अच्छे से स्टर फ्राई करेंगे, ठीक है, ताकि चिकन का जो अपना पानी है ना वो ड्राई हो जाए और चिकन जो है ना मतलब हल्की फुल्की थोड़ी बहुत ना टेंडर हो जाए। फिर उसके बाद हम लोग जो ना सॉल्ट ऐड करेंगे। मैं पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ, अब आप लोग अपने अकॉर्डिंग आप जो भी सॉल्ट यूज़ करते हैं आप सॉल्ट यूज़ कर लीजिएगा। फिर 1 टेबलस्पून मैंने सॉल्ट डाला, 1 टेबलस्पून मैंने ब्लैक पेपर डाला, 1 टेबलस्पून मैंने रेड चिली फ्लेक्स डाली। अब इसको अच्छे से हम लोग जो है ना सौते करेंगे, अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे, ठीक है, कि जो चिकन जो है वो हमारी जो है ना गोल्डन ब्राउन हो जाए। फिर उसके बाद ये जो लेफ़्ट ओवर जो जिंजर गार्लिक जो था वो इसमें डाला हमने, फिर थोड़ा सा जो है ना मेरी नानों ने यूटिलाइज़ कर लिया था और फिर लेफ़्ट ओवर मैंने चिकन में डाल दिया। फिर हम लोग कुछ सॉसेस डालेंगे, हमने जो ये डाला है चिली सॉस, ठीक है, ये वाला जो चिली सॉस होता है लिक्विड, तो मैंने वो डाला, ठीक है। अब ये कोई मैंने हाफ़ कप के अकॉर्डिंग डाला है, ठीक है। अब 1/4 सोया सॉस डालेंगे।